टॉप 5 इंटरेस्टिंग फैक्ट अबाउट ऑस्ट्रेलिया। फैक्ट नंबर 1, ऑस्ट्रेलिया में पाया जाने वाला लायर बर्ड एक ऐसा पक्षी है जो संसार के लगभग सभी जीवों की आवाज़ की नकल कर सकता है। फैक्ट नंबर 2, ऑस्ट्रेलिया के तेज गेंदबाज पीटर सीडल अपने जन्मदिन पर हैट्रिक विकेट लेने वाला दुनिया के इकलौता गेंदबाज है। फैक्ट नंबर 3, दुनिया का सबसे बड़ा मवेशी स्टेशन ऑस्ट्रेलिया में है। यह आकार में इजराइल से भी बड़ा है। फैक्ट नंबर 4, ऑस्ट्रेलिया एक ऐसा देश है जिसमें वर्ष 2003 और 2007 के क्रिकेट वर्ल्ड कप मैच के दौरान एक भी मैच नहीं हारा। फैक्ट नंबर 5, ऑस्ट्रेलिया की आबादी 2.5 करोड़ है और नौकरियां 5 करोड़ है।